إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد أيها الناس أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل قال الله عز وجل في كتابه المجيد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف بڑائی کبریائی عبادات پاکیزگی کے کلمات اور ہر قسم کی جانی مالی اور قولی زبان سے کی گئی بدن سے کی گئی عبادت کا اکیلا مستحق اللہ عز و جل مالک الملک رب العالمین ہے جو اپنے ناموں میں اپنی صفات میں اپنے رب ہونے میں اکیلا ہے واحد ہے یکتا ہے اسی توحید کے لیے اپنی عبادت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو جن و انس کو پیدا فرمایا اسی کے لیے تمام انبیاء و رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو بھیجا گیا اسی کی بنیاد پر جنت اور جہنم کے فیصلے ہوں گے جس نے اس توحید کو اپنایا وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب و کامران ہیں اور جس نے اس میں کسی بھی قسم کی گمراہی اپنائی کفر اپنایا شرک اپنایا تو اس نے دنیا اور آخرت کا خسارہ اپنے سر اٹھا لیا ساتھ ہی ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جتنے بھی انبیاء اور رسول علیہ الصلاۃ والسلام جو اسی توحید کی دعوت دینے کے لیے آئے تھے اور شرک سے روکنے کے لیے نیکی کا حکم کرنے اور برائی سے روکنے کے لیے ان پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بے شمار درود و سلام نادل ہوں خصوصاً ان میں سے سب سے آخری اور افضل ہمارے اور آپ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر آپ کے صحابہ کرام اور اہل بیت اور جنہوں نے اچھے طور پر تا قیامت ان کی پیروی کی کریں گے اللہ تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں اور برکتیں ان پر نازل ہوں اور ہمیں بھی ان کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں آج کا جو خطبہ ہے انشاءاللہ وہ سعودی عرب کے ایک بڑے عالم فضیلت الشیخ صالح الفوضان حفظہ اللہ کا ایک خطبہ ہے جو فی التذکیر بالعمال الصالحات بعد انتہاء موسم الحج یعنی حج کا موسم جو ابھی گزرا ہے ذوالحج کا مہینہ چل رہا ہے قربانی ہوئی اور جو ہے ابتدائی 10 ایام 10 دن ذوالحج کے اور کتنی خیر اور برکات والے موسم گزرے ہیں تو اس کے بعد بھی نیک اعمال کرتے رہنا آخرت کی یاد کرنا اس کے تعلق سے یہ ایک واضح و نصیحت ہے مختصر سی خطبے کی صورت میں جسے ہم جس قدر ہوا آپ کے سامنے پیش کریں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توفیق سے تو فرماتے ہیں کہ ہر قسم کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبہ ہے جو اس بات پر بھی اپنی تعریف کا مستحق ہے کہ وہ ایک کے بعد ایک پے در پے نیکی کے موسم خیرات کے نیکی کے بھلائیوں کے موسم پر موسم عطا کرتا ہے ویسے تو ہر وقت ایک مومن کے لیے کیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگا رہے اس کی شکر گزاری کرے اس کی حمد و ثنا کرے لیکن اللہ تعالیٰ نے بعض اوقات کو بعض سے فضیلت دی ہے تاکہ اور زیادہ ذوق و شوق سے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی جنت کو پانے کی کوشش کریں گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں تو اللہ تعالیٰ ایک موسم گزرنے نہیں پاتا کہ دوسرا شروع ہو جاتا ہے کچھ عرصے پہلے جو ہے رمضان المبارک تھا اس کی خیرات اور برکات مسلمان سمیٹ رہے تھے اللہ تعالیٰ اسے بھی قبول فرمایا اس کے بعد جو ہے ذوالحج کا مہینہ شروع ہو گیا اور اس کی بھی خیرات اور برکات اور فضائل کو انہوں نے سمیٹا جو اہل خیر ہیں جو خوشبخت لوگ ہیں بعد ایسے بھی جو ہے محروم لوگ ہیں جو اس میں بھی محروم رہتے ہیں
अल्लाह ताला सबको जो है अमल की तौफीक दे और सच्ची पक्की तौबा करने की तौफीक दे। तो ये अल्लाह ताला बंदों को अपने हाथ से जोड़े रखना चाहता है जिस मकसद के लिए उन्हें पैदा किया। एक मोमिन जो है हमेशा अल्लाह सुभान ताला से जुड़ा रहता है, उसकी सारी तवज्जो का मरकज अल्लाह ताला होता है, आखिरत से जुड़ता है अपने तमाम मामलात को। दुनिया में कोई मामूली सी मुसीबत पड़ती है तो आखिरत को याद करता है, अंधेरा हो जाता है, लोड शेडिंग हो जाती है, आखिरत की कब्र के अंधेरे को याद करता है, इस तरीके से जोड़ता है चीज को। तो अल्लाह ताला देखें दिन में 5 मरतबा आपको नमाज के लिए जो है निदा दी जाती है, हय्या अलस्सलाह हय्या अलफलाह, कामयाबी की तरफ आओ, नमाज की तरफ आओ। तो कौन सा ऐसा मजहब दीन है जो अपने मानने वालों को उसके रब के साथ जो है इतना जोड़ता है कि दिन में 5 मरतबा लाजमी उसको हाजिर होना है अल्लाह ताला से? तो सरगोशी और ताल्लुक है, नमाज तो सबसे बेहतरीन जरिया है कि मोमिन अपने रब से जो है ताल्लुक कायम करता है, उससे जुड़ा रहता है। इसका असर फिर उसकी जिंदगी में भी होता है कि इन सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, कि नमाज जो है फहश चीजों से, बुराइयों से, खराब बातों से रोकती है। वो किस तरह रोकती है? जब उसके दिल में असर होगा, वो 5 टाइम जाता है अपने दिल में ये सोचेगा पूरे हाजिर कलबी से कि अल्लाह ताला के सामने हाजिर हूँ, वो हया करेगा, शर्म करेगा कि फिर मैं किस तरह उसकी नाफरमानी करूँ। 2 नमाजों के बीच में जो अरसा होता है, जो वक्त होता है, तो हमेशा वापस मुझे अपने रब के पास जाना है दूसरी नमाज के लिए। इस तरह से नमाज जो है एक आड़ बन जाती है गुनाहों के दरमियान और नेकी और सवाब कमाने का जरिया बनती है। तो फरमाते हैं हर किस्म की तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है जो अपने बंदों पर एक के बाद एक अच्छे और खैरात और नेकी के मौसम लाता रहता है, साथ ही उन्हें उभारता है इस बात पे कि वो उसका फायदा उठाएं, इसको गनीमत जानें। किस तरह बताता है? किताब सुन्नत के जरिए, अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए आपको बताया जाता है। रमजान में जिसने रोजे रखे ईमान और जो है सवाब की उम्मीद के साथ, तो उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। जो हज करके आया उसमें जो है उसने कोई झगड़ा फसाद फौज कलामी वगैरह नहीं की तो ऐसा लौटा जिस तरह माँ के पेट से जम के लौटा, तो इस तरीके से बताया जाता है। यहाँ इन 10 दिनों में जो नेक अमाल हैं सबसे ज्यादा अफजल हैं, जिहाद फी सबीलिल्लाह से भी अफजल हैं। अल्लाह की तकबीर बयान करो, तहलील बयान करो, तो इस पर उभारा जाता है। ये क्यों? इसमें क्या अल्लाह ताला का फायदा है? जिस तरह अभी मैंने आयत पढ़ी कि अल्लाह ताला ने जिनों इनको अपनी इबादत के लिए पैदा किया, मा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्क़िन वमा उरीदु अन युत्इमून, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं ये नहीं चाहता कि मुझे कोई खिलाए या मुझे कोई रिज्क दें। अल्लाह ताला तो गनी है, तमाम जहान से बेनियाज है, अल्लाहुस्समद है, सब उसके मोहताज हैं, उसकी मुमलिकत में उसकी बादशाहत में कोई इजाफा नहीं होता तुम्हारी इबादत से। और अगर तुम सब नाफरमान काफिर ही क्यों ना बन जाओ, अल्लाह ताला को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो इंसान अपने ही फायदे के लिए काम करता है। तो ये जो अल्लाह ताला नेकी के मौसम देता है और उस पर उभारता है कि नेक अमाल करो, गुनाहों से बचो, लियुकफिर अनहुम सय्यातिहिम, ताकि आपके गुनाहों को बख्शा जाए, आपका ही फायदा है इसमें और आपके दर्जात बुलंद हों अल्लाह ताला की तरफ से फजल और एहसान और करम फरमाते हुए। और हम गवाही देते हैं कि अल्लाह ताला अकेला है, अकेला इबादत के लायक है, माबूद हकीकी है, उसका कोई शरीक नहीं। और हम गवाही देते हैं कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के सच्चे रसूल और उसके बंदे हैं, जो इन तमाम नेकी के कामों में सबसे आगे थे, जो हमारे लिए नमूना है। लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, तुम में तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात में, सीरत में, किरदार में, हर चीज में बेहतरीन नमूना है हर उस शख्स के लिए जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है। हर दौर में, हर जमाने में, हर वक्त में बेहतरीन नमूना है कि जिन चीजों के करने का आप हुक्म देते सबसे पहले और सबसे ज्यादा उसको करने वाले होते हैं। एक मोमिन को, एक दावत देने वाले को भी यही किरदार अपनाना चाहिए। इसी तरह जिन चीजों से मना फरमाते सबसे ज्यादा उससे बचने वाले होते थे, तभी जाकर असर होता है सामने जो बात कही जाती है किसी को। आपकी गुफ्तार से, आपके कहने से ज्यादा आपके अमाल का असर होता है कि आप अमल करके दिखाएं। आप नेकी का काम जो कहते हैं वो करते भी हैं और जो बुराई से रोकते हैं आप बचते भी हैं, तो सामने जो है फिर अल्लाह ताला की तरफ से तासीर होती है और सामने वाला आपकी बात सुनता है, उस पर अमल करता है। तो बेशुमार दुरूद और सलाम हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबाए किराम पर, जिन्होंने फिर उन्हीं की पैरवी करते हुए, सहाबाए किराम बेहतरीन नमूना है हमारे लिए कि कोई भी नेकी की फुर्सत, कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते थे, उसको मौका गनीमत समझते थे, एक दूसरे से मुकाबला करते थे। जिस तरह हमारे यहाँ आज जो है दुनिया के पीछे दौड़ लगाई हुई होती है, कोई मामूली सा फायदा दुनिया का मालूम चले, लोग लाइन लगा के बारिश आंधी तूफान गर्मी की परवाह किए बगैर जो है लगे हुए होते हैं उस जगह पर,
جبکہ جنت کے سودے ہو رہے ہوں، جنت کی جو ہے خوشخبریاں دی جا رہی ہوں، نیکی پر ابھارا جا رہا ہوں، تو اس کی اتنی پرواہ نہیں کرتے، مگر صحابہ کرام اس کے لیے مر مٹتے تھے، اپنا جان مال سب کچھ لٹا دیتے تھے، اگرچہ دنیا میں انہیں کچھ حاصل نہ بھی ہوتا، وہ آخرت کے لیے آخرت کو اپنے نظر میں رکھتے تھے، دنیا تو جلدی گزر جانے والی ہے۔ انہیں کے تعلق سے ذکر فرمایا، اولئک یسارعون فی الخیرات، یہ وہ لوگ ہیں جو نیکی کے کاموں میں بہت جلدی کرتے ہیں۔ لوگ اس کے الٹ نہ چلیں کہ گناہوں میں تو آپ جلدی کریں، نیکی میں بڑے سستی سے کام کریں، جو پہلے کرتے تھے اس کو بھی آپ کم کر دیں، نیکی میں آپ جلدی کریں۔ وہم لہا سابقون، اور وہ سبقت کرنے والے تھے، سب سے آگے جانے والے تھے، صحابہ کرام اور ان کے راستے پہ چلنے والے جتنے بھی مومنین ہیں، آج بھی اس کے اوپر عمل کیا جا سکتا ہے۔ آگے فرماتے ہیں کہ اے لوگو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، پرہیزگاری اختیار کرو، اور اپنی جو عمریں ہیں آپ کی، جو زندگی ہے، اس کو غنیمت جانو، اور نیکی کے اعمال میں سے گزارو، گناہوں سے بچ کے گزارو، کیونکہ یہ بہت جلدی گزرنے والی ہے۔ ابھی کچھ عرصے پہلے جو آپ سوچ رہے ہوں کہ پچھلا رمضان گزرا، پچھلی قربانی گزر گئی، واپس سے دوسرا کچھ دن گزرتے ہیں، آپ سوچتے ہیں ابھی کافی ٹائم ہے، لیکن بہت جلدی وہ گزر جاتے ہیں، اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے بھی ہے کہ زمانہ بہت قریب آ جائے گا اور جلد جلد گزرے گا بہت تیزی سے۔ تو اس کو جو ہے غنیمت جانتے ہوئے نیک اعمال میں جلدی کریں کہ سال جو ہے مہینوں کی طرح گزرے گا، اور مہینہ جو ہے ہفتوں کی طرح، ہفتہ جو ہے دنوں کی طرح، اور اس سے بھی کم، تو وقت جو ہے تیزی سے نکلا جا رہا ہوتا ہے، اس کو غنیمت جانیں۔ اور آپ یہ بات جان لیں اچھے طریقے سے کہ جو بھی وقت آپ پر گزرتا ہے فضیلت والا یا نیکی کے موسموں والا، اس سے فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ صرف اس کی فضیلتیں سن کے آپ خوش ہیں کہ میں مسلمان ہوں، رمضان آ گیا، خوشی منا رہے ہیں، یا جو ہے عید الاضحیٰ آ گئی، جانور لے کے گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں، گوشت کھا رہے ہیں، یہی تو کافی نہیں ہے، بلکہ سعادت مند خوشبخت کون ہے جو اس سے فائدہ اٹھاتا ہے، اس میں عبادات کرتا ہے، گناہوں سے بچتا ہے، نیکی کے کام کرتا ہے، انسانوں کی بھلائی کے بھی کام کرتا ہے ساتھ میں۔ تو السعید یعنی جو خوشبخت ہے وہ وہی ہے جو ان سے فائدہ اٹھاتا ہے، اور شقی کون ہے، بدبخت کون ہے، جس پر یہ موسم گزرتے رہتے ہیں اور کوئی اس سے فائدہ نہیں اٹھاتا۔ کتنے ایسے لوگ ہیں محروم، جنہیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ہے کہ کون سے نیکی کے موسم آ رہے ہیں، کون سی عبادت کے موسم آ رہے ہیں، مسلمان اس میں جو ہے دوڑ دھوپ کر رہے ہیں نیکی کے کام کرنے میں، اپنے محنت کر رہے ہیں کمر کس کے، اور اسے پرواہ نہیں ہے، جیسا وہ عام دنوں میں تھا ویسے ہی اس دن میں ہے۔ جس طرح جو مسلمان نہیں بھی ہوتے، اللہ تعالیٰ کے شرک و کفر کرنے والے ہوتے ہیں، جو اپنے رب کو نہیں جانتے، وہ بھی جو ہے کھاتے ہیں، پیتے ہیں، شادی کرتے ہیں، بچے ادا کرتے ہیں، وہی جو ہے موج مستی، اسی طریقے سے اس کی زندگی گزر رہی ہے، تو کتنی بڑی بدبختی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، الکیس من دان نفسہ، عقل مند کون ہے، ہوشیار کون ہے جو دنیا میں بڑا تیز ہو؟ نہیں، بلکہ من دان نفسہ، جو اپنے نفس کو پہچانے، یعنی اس کا محاسبہ کرے۔ جس طرح دوسری حدیث میں کہ اپنا محاسبہ خود کر لو اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ تمہارا حساب لے، یعنی خود ہی سوچتا ہے کہ مال میں نے کہاں سے کمایا، حلال حرام کہاں پہ لگایا، میں نے اپنی زندگی جوانی کہاں پر لگائی، صحت تھی تو اس کو کس طرح گزارا، مال آیا کس طرح گزارا، ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ سوچتا ہے، فرصت کے اوقات کو میں نے کس طرح گزارا، ان سب کے بارے میں قیامت کے دن سوال ہونے والا ہے، قدم اٹھانے سے پہلے ابن آدم کے۔ وہ عامل لما بعد الموت، عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کو پہچان لیتا ہے، اس کا محاسبہ کرتا ہے، اور کس چیز کے لیے عمل کرتا ہے، بڑے بڑے فیوچر کے پلان بنائے ہوتے ہیں مستقبل کے، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، اس کے لیے محنت کرتے ہیں، نہیں، وہ عامل لما بعد الموت، موت کے بعد جو زندگی آنی ہے اس کے لیے وہ عمل کرتا ہے، دنیا میں رہ کے جو دنیا کماتا ہے وہ بھی وہ کرتا ہے، لیکن اصل اس کا جو ٹارگیٹ ہوتا ہے، اس کا مطمع نظر ہوتا ہے، وہ آخرت ہوتی ہے۔ والعاجز، عاجز کون ہے، تھکا ہارا اور شکست خوردہ جو شخص ہے، جو کامیاب نہیں ہونے والا، وہ کون ہے، من اتبع نفس ہوا، جو اپنے خواہش نفس کی پیروی کرتا ہے، تمام حرام کام جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا، اپنے خواہش نفس پہ قابو نہیں پاتا اور اس کی پیروی کرتا ہے، لیکن ساتھ میں کیا کرتا ہے، وہ تمنا علی اللہ الامانی، اللہ تعالیٰ پر امیدیں بھی لگائی ہوئی ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا ہے، مہربان ہے، اسے پرواہ نہیں نہ نماز روزے کی، نہ والدین کے حقوق یا گھر بار والوں کے حقوق، نہ حلال حرام کھانے کمانے، کسی چیز کی اسے پرواہ نہیں، نہ دین کا علم حاصل کرنا، عقیدے کا اس پر عمل کرنا، کوئی پرواہ نہیں اسے، اور پھر جو ہے اللہ تعالیٰ بخش دے گا، میں آخرت میں بھی مجھے اچھا ہی کچھ ملے گا، اس طرح سوچتا ہے۔ تو یہ شخص جو ہے ہارنے والا ہے، یہ جیتنے والا اور ہوشیار عقل مند نہیں ہے، بے وقوف انسان ہے۔ اے اللہ کے بندو،
अभी आप जानते हैं कि हज का मौसम गुजरा, जो बैतुल्लाहुल हराम का हज किया जाता है अल्लाह ताला की जानिब से ये फरीदा है हर उस शख्स के ऊपर जो उसकी इस्तेआत रखता है आने जाने की, सेहत के एतबार से, माल के एतबार से। और आप ये सोचें, शेख फरमाते हैं कि ये जो हज का मौसम गुजर गया या हज के जो दिन गुजर गए उसके साथ ही साथ आपकी जिंदगी का एक और साल खत्म हो गया, आपकी जिंदगी कम होती जा रही है। तो बेवकूफ है लोग जो काफिरों की नकाली में सालगिरह मनाते हैं, खुशियां करते हैं, आपको तो गम करना चाहिए कि आपकी जिंदगी का एक साल और कम हो गया, पता नहीं नेकियां इसमें कमाई नहीं कमाई, गुनाहों से बचा नहीं बचा, मैं क्या मुंह लेकर जो है अपने रब के सामने जाऊंगा, क्या अमाल लेके जाऊंगा, इसका मुहासबा करना चाहिए। जिस तरह दूसरी चीजों का किया जाता है अपने नफे नुकसान का, एक शख्स कारोबारी शख्स जो है अपना हिसाब करता है कि इस साल में इस महीने में मैंने क्या किया, क्लोजिंग हो रही है उसमें मैंने क्या कमाया, तो आखिरत तो उससे ज्यादा लायक है, दीन तो उससे ज्यादा अहम है कि आप उसका भी हिसाब करें कि आपने इस उम्र में क्या कमाया कि एक और साल आपका लपेट दिया गया है और खत्म हो गया है, आइंदा आपको ये मौका मिले या ना मिले। और ये जो साल लपेट दिया गया इसमें तमाम चीजें लिख दी गई, अगर आपने नेकी के अमाल किए हैं तो वो भी लिख दिए गए हैं इखलास के साथ सुन्नत के मुताबिक, और अगर आपने बुराइयां की हैं, गुनाहों को नहीं छोड़ा, तो वो भी लिख दिया गया है। और आपके सामने हज का इतना बाबरकत महीना जो है वो गुजरा है अपनी खैर और बरकत के साथ, तो हमें चाहिए कि अपने नफ्स का मुहासबा करें, अगर हमने अच्छाई की है तो फिर अल्लाह की हम्द बयान करें कि अल्लाह ताला ने हमें इस बात की तौफीक दी, अल्लाह ताला हमसे कबूल फरमाए और हमें मजीद नेकियां करने की तौफीक दे, और अगर हमने अच्छाइयां नहीं की हैं इनकी हुरमत को भी बामाल किया है। ये जो अशरुल हराम है यानी ये जो हुरमत वाले महीने हैं इसकी हुरमत का तो कुफार तक ख्याल किया करते थे, और अल्लाह ताला ने जमीन आसमान की जब तख्लीक फरमाई उसी वक्त से अल्लाह ताला ने जो है अरबात हुरम चार महीने हुरमत वाले करार दिए, उसमें से ज़ुलहज का भी है, उसके ताल्लुक से क्या रहनुमाई है कुरान में, फला तज़लिमू फीहिन्ना अनफुसकुम, इन महीनों में खसूसी तौर पर, वैसे तो आम दिनों में भी इंसान जुल्म ना करे, इन महीनों में खसूसी तौर पर अपने आप पर जुल्म ना करो। अपने आप पर जुल्म किस तरह करता है इंसान, गुनाह करके, यानी अल्लाह ताला की नाफरमानी करेंगे तो आपने खुद अपने आप को पेश किया जहन्नम के अजाब और आग के लिए, गोया कि आपने आप पर अपने जुल्म किया गुनाह करके। इसी तरह किसी दूसरे पे जुल्म ना करें, उसका हक गसब ना करें, इंसानों पर भी जुल्म होता है। और जो सबसे बड़ा जुल्म है जिसके बहुत सारे जो है दीन के वाज़ और नसीहत करने वाले उसकी परवाह नहीं करते, और बहुत सारे जो सियासत में भी जो मुब्तला लोग होते हैं उसकी परवाह नहीं करते, वो अदल और इंसाफ की बात करते हैं लाने की, और हर चीज में इंसाफ हो, अदल हो, और किसी किस्म का कोई जुल्म ना हो, कोई जुल्म और जोर ना हो, किसी पर जुल्म और सितम ना हो, सबसे बड़ा जुल्म क्या है, अल्लाह ताला के साथ शिर्क करना, उसको ना जानते हैं ना पहचानते हैं ना बयान करते हैं ना उससे कोई रोकता है। कब्रों मदारों दरगाहों पर नबियों वलियों को पुकारा जाता है अल्लाह ताला को छोड़ के, दुआ करना इबादत है, उनकी परात अलग की जाती है, दुआइयां दी जाती है, नजर न्याज कुर्बानी, ये सारी चीजें इबादत है, जिसका हम इकरार करते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। इतना बड़ा जुल्म करके इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, जिस तरह कुरान में है कि बिलाशुबा शिर्क सबसे भारी और बड़ा जुल्म है, बाकी जुल्म सारे इसके मातहत है। वो रब जिसने बंदों को बनाया है उस पर जुल्म करने को तो तुम बहुत बड़ी चीज समझते हो, खुद उस रब के साथ एक जुल्म का मामला करके यानी उसका हक उठा के किसी गैर मखलूक को देके और मखलूक को बढ़ा के रब की सिफात देकर उलूहियत की इबादत की उसके लिए अदा करके सबसे बड़ा जुल्म करते हैं। तो इससे भी बचो, अपने नफ्स पे जुल्म गुनाहों से भी बचो इन महीनों में खुसूसी तौर पे, और जो है एक दूसरे के ऊपर जुल्म करने से भी बचो। तो जो शख्स ये नहीं नेकियां कमा सका और गुनाहों से नहीं बच सका तो अभी भी मौका है, जिंदगी उसकी बाकी है, सांसें उसकी चल रही है, तो वो तौबा इस्तग़फ़ार करे अल्लाह ताला से सच्चे दिल से, आपसे जो है वो नए ट्रैक पे आ जाए, नए तौर पे अपनी जिंदगी का आगाज करे कि एक और साल उसका खत्म हो रहा है, आइंदा मैं नेकियां करूंगा और गुनाहों से बचने की कोशिश करूंगा। अल्लाह सुब्हान तआला का फरमान, लियशहदु मुनाफी अलहुम, जो हज के लिए आते हैं हाजी वो अपने फायदे की जगहों पर हाजिर हों यानी हज के मौके पे, वयज़्कुरु इस्मल्लाहि फी अय्यामिन मालूमात, और जो मालूम दिन है उनमें अल्लाह ताला का जिक्र करें खूब, आला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनाम, के अल्लाह ताला ने उन्हें चौपाए पालतू जानवर हैं उनमें से रिज़्क़ दिया। हम जो कुर्बानी करते हैं अल्लाह ताला ने ये नेमत के तौर पर जिक्र किया कि हमारे लिए मुसक्कर कर दी, एक बच्चा तक जो इतने बड़े ऊंट को अपने साथ ले जा रहा होता है वो उसका मुती फरमादार होकर चल रहा होता है, अल्लाह ताला ने मुसक्कर किया है, अगर वो तेज में आ जाए वो उसको उड़ा के खत्म भी कर सकता है,
लेकिन ये अल्लाह ताला की नेमत है कि आपके काबू में दे दिया है उसने, तो अल्लाह ताला की आप मखलूक हैं जो उसके काबू में है हर वक्त, आप उसकी नाफरमानी करते हैं जानवर होके जो है आपका मुती होकर आपके साथ चल रहा है, तो आपका जो असल रब है और इस जानवर का भी आप उसके मुती और फरमादार कितने हैं। कुर्बानी करना तो ये है कि इंसान अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करे, उसमें तो ये दर्द है, अपनी बदअकीदगी को, ख्वाहिशात को, रस्म रिवाज को जो दीन के खिलाफ है उनको कुर्बान करें। वरना तो हो सकता है जिस बकरे के ऊपर बाद सलफ का कौल है कि वो ज्यादा अल्लाह को अजीज हो और करीब हो जो बकरे के ऊपर छुरी चला रहा है उसके मुकाबले में, क्योंकि जो अल्लाह के मखलूक है जानवर हो तो अल्लाह की फरमादार है, उसकी नाफरमानी नहीं करती ना उसका कोई हिसाब होना है। आप जो अशरफुल मखलूकात कहलाते हैं, सबसे अफजल है, अकल दी है, नेमतें दी है अल्लाह ताला ने आपके ऊपर, रसूलों को भेजा, किताबें नाजिल की, और आप अल्लाह ताला की नाफरमानी करते हैं और परवाह नहीं करते, तो अपने नफ्स का इस तौर पर भी मुहासबा करना चाहिए। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल मजीद व नफअना व इयाकुम मा फीहि मिनल आयात व ज़िक्रिल हकीम फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى واعلموا ان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار। आगे चलकर अल्लाह सुभान व तआला इस आयत में फरमाता है हाजियों के ताल्लुक से जो दूर दराज के मकामात से आते हैं अपने फायदे के लिए, गुनाह बख्शवाने के लिए, आखिर में क्या करें, लियक़ु थुम्म लियक़ु, फिर वो उतार दें, तफ़तहुम अपनी गंदगी, मेल कुचैल, बालों को साफ करते हैं, एहराम उतारते हैं, उससे ज्यादा किस चीज का मेल कुचैल उतारना चाहिए इंसान को, अपने गुनाहों का तौबा करते हुए अपने आप को पाक साफ करना चाहिए, अपने नफ्स का तज़किया करना चाहिए, इन तमाम चीजों में इसको अपनी जिंदगी से जोड़ना चाहिए इंसान को। ये इबादतें यूं ही इस तरीके से अल्लाह ताला ने मुकर्रर नहीं कर दी कि जानवर को ही कत्ल करना, मारना, ज़िबा करना मकसूद है, या आपको जाकर इतने दूर जो है एहराम बांध के गोल घूमना वहां पर मकसूद है। इन सबसे आपके अंदर सबक मौजूद है किस तरीके से आप आखिरत की तैयारी करें, किस तरीके से आप तौबा करने से, नेकी कमाने से, गुनाहों से बचने से इसको जोड़ें, अल्लाह ताला पर ईमान लाने से। वलियत्वफु बिल बैतिल अतीक, फिर आखिर में क्या करें, ये जो पुराना घर है अल्लाह ताला का बैतुल्ला उसका तवाफ करें। तो जिससे कबूल कर लिया गया हज, जिसे हज मबरूर कहा जाता है, यानी जो कबूल शुदा हज है, हर एक का हज इसका मतलब कबूल नहीं होता, कबूल शुदा जो हज है उसकी क्या जजा है, लैसा लहू जज़ान इल्लल जन्ना, उसकी जजा जन्नत के सिवा कुछ नहीं, यानी जन्नत उसे मिलेगी, कितना अजीम फायदा है। इसी तरीके से जो इस बैतुल्ला की तरफ आया, लेकिन शर्त क्या है, जिस तरह कुरान में भी जिक्र है कि फलम यरफुस वलम यफसुक, रफज ना करे, बेहुदा कोई फोश कलामी बातें ना करे, ना ही झगड़ा करे दूसरों से, झगड़ा ना करे, गुनाहगारी के काम ना करे, तो वो कैसे लौटता है, कयौमिन वलदतहु उम्मुहु, जिस दिन उसकी माँ ने उसे जना, गुनाहों से पाक साफ बिल्कुल, उस तरह वो वहां से लौटता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि सबके हज को कबूल फरमाए और उनकी इस्लाह फरमाए। तो आप देखें ये दिन भी जो है तेजी के साथ गुजर गए, और उससे पहले आप देखें ज़ुलहज के जो अशरा है, जो शुरू के 10 दिन हैं, उनकी अल्लाह ताला ने वलयालिन अशर के कसम उठाई है, यानी इतने फजीलत वाले अय्याम हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि कोई भी अमल अल्लाह ताला को इतना महबूब नहीं है इन 10 दिनों से ज्यादा, यहाँ तक कि जिहाद फी सबीलिल्लाह जो इतना अजीम अमल है उससे भी ज्यादा अल्लाह ताला को महबूब है इस दिन में किया हुआ कोई भी नेक अमल, सिवाय उस मुजाहिद के जो अपना जान और माल लेकर गया और उनमें से कोई चीज लौट कर नहीं आई, यानी शहीद हो गया अल्लाह ताला के रास्ते में, उसका तो कोई मुकाबला नहीं कर सकता नेकी में, लेकिन बाकी चीजों से ये अफजल है। और ज्यादा से ज्यादा इसमें अल्लाह ताला की तकबीर और तहलील बयान करो, हम क्या कहते रहे, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर इल्ला इल्हम, अल्लाह की बड़ाइयां बयान की, अब अल्लाह को छोड़ के गैर की बड़ाइयां बयान नहीं करनी। इसी तरीके से अपने नफ्स को पाबंद बनाना है कि अल्लाह ताला को ही बड़ा समझे, अपनी किसी भी ख्वाहिश है नफ्स को, अपने किसी भी बरादरी रस्म और रिवाज को उससे बड़ा ना समझे, बल्कि उसे फोकियत दे हर चीज के ऊपर, हर ख्वाहिशात के ऊपर,
हर अकीदे के ऊपर, हर किसी बड़े पेशवा जमात के ऊपर अल्लाह ताला के कलाम को, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम को जो है इंसान जो है तरजीह दे और उसे ऊपर रखे। और इसी में जो है अरफा का भी दिन गुजरा, जिसमें अल्लाह ताला सबसे ज्यादा जहन्नम से आजाद फरमाता है अपने बंदों को, और जिसमें दुआ की कबूलियत होती है, हाजी खड़े होते हैं बेसरो समानी के आलम में अपने रब के आगे, जिस तरह क्यामत का मंजर हो, सब लोग कब्रों से निकले हों मैदान महशर में, उसको याद, उसकी याद दहानी करवाई जाती है। तो अपने इस होलिये में इतने जो है बेकस और लाचार होलिये में इंसान जो है अपने रब को पुकारता है और दुआएं करता है और वादा और अहद करता है कि आइंदा जो है उसकी नाफरमानी से बचेगा, शैतान के बहकावे में नहीं आएगा, ना अपने नफ्स के बहकावे में आएगा चलेगा। तो उसकी पाबंदी करनी चाहिए, उसकी लाज रखनी चाहिए और पूरी कोशिश करनी चाहिए कि अल्लाह ताला, और ये हाजियों के साथ सास नहीं है, जैसे कि इमाम इब्ने रजब अल-हंबली रहमहुल्लाह फरमाते हैं, जब पूछा गया कि ये जो जहन्नम से आजाद करता है अल्लाह ताला यौम अरफा में, क्या ये सिर्फ हाजियों के साथ सास है जो वहां गए हैं, तो कहा नहीं, ये सबके लिए है, उनके लिए स्पेशल है और दुआ का मकाम भी उनके लिए स्पेशल है, लेकिन आम लोग तमाम मुसलमानों के लिए है कि जो उस दिन अल्लाह सुब्हान तआला उनको जहन्नम की आग से आजाद करता है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें भी जहन्नम की आग से आजाद शुदा बंदों में से कर दें, उसकी जन्नत कमाने वालों में से कर दें। उसके बाद अल्लाह सुब्हान तआला जिक्र फरमाता है, वज़कुरुल्लाह फी अय्यामिन महदूदात, इन गिने चुने दिनों में अल्लाह ताला का खूब जिक्र करो। वो कौन से अय्याम तशरीक जो अभी गुजरे हैं 11, 12, 13, उसमें बाकसरत हम अल्लाह ताला की तकबीर बयान करते हैं, उसकी बड़ाई तहलील, उसकी तौहीद बयान करते हैं, उसकी पाकी बयान करते हैं, सुभान अल्लाह कहते हैं, हर किस्म के नुक्स और ऐब से अल्लाह सुभान ताला पाक है। और हमें चाहिए कि हमारा जो साल गुजर रहा है इसको हम अच्छे तरीके से अलविदा किस तरह करेंगे, नेकी के काम करके और गुनाहों और बुराइयों से बच के, हर किस्म की बदअकीदगी से, शेर को बिदात से और दीगर गुमराहियों से अपने दामन को बचाते हुए जब इसमें से जाएंगे, तो फिर अल्लाह सुब्हान तआला की रहमत मगफरत और ये जो मौसम आते हैं एक के बाद एक नेकी के, उनके फदाइल को हम पा सकेंगे। क्योंकि मम्बत्ता भी अमलू लम युसरे भी नसर, जिसके अमल ने उसको पीछे छोड़ दिया उसकी उसकी जात बात उसको आगे नहीं बढ़ा सकती। लोग कहते हैं हम जो है आले रसूल में से हैं, जिस तरह हमारे यहाँ जो है दर्स होने वाला है, आज से जो है कॉन्फ्रेंस शुरू है, मगरिब के बाद भी दर्स होगा और कल भी जो है लाहौर दावा सेंटर जो है वहां पर दर्स होगा, और परसों भी जो है यहाँ पर दिन के टाइम भी जोहर के बाद और रात को भी दर्स होगा। और इस कॉन्फ्रेंस का अनुमान ही यही है कि सुन्नत जो है, सुन्नत की पैरवी करना, वो नूह अलैहि सलाम की कश्ती की तरह है कि जो इसमें सवार हो गया वो निजात पा गया, जो उससे पीछे रह गया वो हलाक हो गया। नूह अलैहि सलाम का वाकया आपको मालूम है, उसमें क्या है कि उनके अपना बेटा जो था वो पीछे रह जाने वालों में से बन गया, काफिरों में से बन गया, जबकि उन्होंने दुआ की अल्लाह ताला से कि इन्ना बनी मिन अहली व इन्ना वादका हक, ए अल्लाह मेरा बेटा तो मेरे अहल में से है और तेरा वादा सच्चा है कि तू उनको बचा लेगा। कहा इन्नहु लैसा मिन अहलिक, ये तेरे औलाद के लाने के लायक नहीं है, इन्नहु अमलुन गैर सालेह, उसके करतूत सही नहीं, वो कुफर में मुब्तला है। तो वो उसको बचा नहीं सके, बल्कि अल्लाह ताला ने जो है उनको सरजनीश फरमाई के ऐसी चीज का मुझसे मुतालबा ना कर, मा लैस लका भी इल्म, जिसका आपको इल्म ना हो, इधर शफात आपकी नहीं चल सकती है। तो उन्होंने अल्लाह ताला की पनाह तलब की कि मैं ऐसी चीज उससे तलब करूं जिसका मुझे इल्म नहीं, अल्लाह सुब्हान तआला ने उनकी मगफरत फरमाई। तो देखें वो भी तो नबी ज़ादे हैं, वो भी तो आले रसूल में से, नूह अलैहि सलातो सलाम ने, ये चीज उनके निजात का सबब नहीं बनी। तो हम भी अगर इस किस्म के अकायद जो है अपनाएंगे, किस तरह निजात का सबब बन सकते हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपने बेटी फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा को, अपने चाचा फुफियों को खिताब करके, जब अल्लाह ताला आयत नाजिल करता है वानज़िर अशीरतकल अक़रबीन, अपने करीबी रिश्तेदारों को डराएं, तो नाम ले लेके कहते हैं कि जहन्नम की आग से अमल करके खुद अपने आप को बचाओ। ला अग़नी अन्की मिनल्लाहि शैय्या, मैं अल्लाह के पास तुम्हारी किसी काम नहीं आ सकूंगा। जब उनको ये चीज बता दी गई, अभी कल ही मैं देख रहा था नऊज़ु बिल्लाह कि ये जो हदीस है, ये जो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि सुन्नत जो है नूह अलैहि सलाम की कश्ती की तरह है, जो उसमें चढ़ गया निजात पा गया, जो उससे पीछे रह गया वो हलाक हो गया, उस ताल्लुक से जो राफिज़ी शिया हैं उन्होंने एक हदीस सफीना अहले बैत के नाम से बनाई हुई है, उसमें यह है कि अहले बैत जो है मेरे कश्ती हैं, जो इन पे सवार हो गया वो निजात पा गया और जो उससे पीछे रह गया वो हलाक हो गया। ये ख्वाजा गरीब नवाज अजमेर शरीफ में जो है, जो गरीबों को नवाजते हैं, अमीरों को नवाजते हैं, नाउज़ु बिल्लाह,
اللہ تعالیٰ کی صفات ان کو دے ڈالی ہیں وہاں پر انڈیا میں. تو ویڈیو میں جو ہے ان کا جو وہاں کا مجاور ہے اس نے سونے کی کشتی بھی بنائی ہوئی ہے, اس کو چوم رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ دنیا اور جہاں کے مالک کون ہیں؟ آل رسول ہیں. جو کچھ مانگنا ہے آپ, دنیا اور آخرت کی بھلائی, اولاد مانگنی ہے, رزق مانگنا ہے اور شفا مانگنی ہے, سب ان سے طلب کرو, انہی کے ذریعے سے ملے گا, انہی کے قدموں سے ملے گا. تو یہ وہ کشتی ہے سفینہ نوح. حالانکہ یہ بیڑا پار ہونے والا تھا, یہ تو بیڑا غرق ہونے والی بات کر رہا ہے. یہ تو شرک میں لوگوں کو ڈبا رہا ہے, جن کے نیک اعمال تک اور اللہ رسول سے محبت کے دعوے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. جس طرح ابھی آپ نے دیکھا نوح علیہ السلام کے اپنے بیٹے تک کی جو ہے سفارش نہیں کر سکے, تو رسول کے حال میں سے ہونا انہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکا جب وہ شرک میں مبتلا ہو, جب وہ کفریات میں اور دیگر گمراہیوں میں مبتلا ہو. تو اپنا عمل, اپنا صحیح عقیدہ انسان کے کام آئے گا, تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ملے گی. جس طرح ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث ہے, اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, کہ انہوں نے پوچھا سب سے زیادہ آپ کی شفاعت کا مستحق کون ہوگا؟ کہا مجھے امید تھی تم یہ سوال کرو گے, تو کہا کہ جس نے کہا لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی, اپنے دل کے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہا, اس پر جمع رہا, اس کا علم ہے اس کو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. یہ نہیں لا الہ الا اللہ پڑھو پھر بھی جو ہے یا غوث اعظم مدد, یا رسول اللہ مدد, یا علی مدد کے نعرے اور داتا دربار میں جو ہے چڑھاوے چڑھاؤ, وہ فائدہ نہیں دے گا آپ کو. تو جس نے خالص دل کے ساتھ پڑھا تو اس کو قیامت کے دن سب سے زیادہ میری شفاعت فائدہ دے گی, اور جو لوگ اس پر عمل نہیں کرتے وہ تو حوض کوثر سے روک دیے جائیں گے. جس طرح بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہچانے کہ اپنی امت کو, جس طرح حدیث میں ان کے جو ہے نشانوں سے, اور کہیں گے فرشتوں کو آنے دو میری امت کے لوگوں کو, میں انہیں حوض سے پانی پلاؤں, جو ایک مرتبہ پیے گا 50,000 سال کے جو ہے دن جتنا جو ہے اس کو پیاس نہیں لگے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہ نصیب فرمائے. تو بعض لوگوں کو بیچ میں روک دیا جائے گا, فرشتے روک دیں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کریں گے کہ انہیں کیوں روک دیا, کیا انہیں چھوڑو کہ میں انہیں پلاؤں؟ کہا آپ نہیں جانتے, اگرچہ یہ آپ کی امت کے لوگ تھے, اگرچہ یہ آپ کا کلمہ پڑھنے والے تھے, لیکن یہ آپ کے بعد بدل گئے تھے, نئی نئی چیزیں انہوں نے دین میں بدعت ایجاد کی تھیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش نہیں ہوں گے, کہیں گے صفقاً لمن غیر بعدی او غیر او بدل, ان کو دور دفع کرو مجھ سے کہ جو میرے بعد بدل گئے تھے, جنہوں نے تبدیلی کر لی تھی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ہر چیز میں سنت کی پیروی کرنے اور ہر قسم کی گمراہی اور بدعات سے محفوظ رکھیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات, والف بین قلوبهم, واصلح ذات بینهم, وانصرهم على عدوك وعدوهم. جتنے مسلمان پریشان حال ہیں, مغلوب ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مدد و نصرت فرمائیں, اور جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں شفا عاجلہ کاملہ نصیب فرمائیں. خصوصاً ہمارے استاد زبیر عباسی حفظہ اللہ, ان کی طبیعت خراب ہے اور ان کے بھائی کی بھی, جس کی وجہ سے وہ آ نہیں سکے. اگرچہ ان کا خطبہ جمعہ تھا جس کا ہم نے اعلان بھی کیا تھا, مگر ان کو ایمرجنسی میں ضرورت پڑ گئی اور وہ یہاں پر تشریف نہیں لا سکے. اللہ تعالیٰ انہیں صحت عاجلہ کاملہ نصیب فرمائے, اور اسی طرح دین کی خدمت کرنے کی اور اسے ان سے قبول فرمائے.